ओलादार गिलिंग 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 नहीं गिरिंग। फॉलिंग इज द राइट वर्ड। देखो ओले गिरिंग ही होता है, फॉलिंग नहीं होता। हेलो सलाम नमस्ते, मैं हूं आपका शैल शर्मा एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दिल्ली वाला राइडर। आज है 30th ऑफ जून एंड अभी टाइम हुआ है 11:58। सो गाइस, बिफोर स्टार्टिंग दिस व्लॉग आई वुड लाइक टू थैंक यू ऑल जिन लोगों ने मेरे व्लॉग को लाइक किया, कमेंट किया, सब्सक्राइब किया एंड जिन लोगों ने अभी तक वीडियोस नहीं देखे हैं उन लोगों के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप लिंक चेक करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो ये आज का व्लॉग नहीं है, ये पहले का व्लॉग। ये है एपिसोड 2 ऑफ दिल्ली टू श्रीनगर राइड। सेकंड डे में थोड़ा सा ऑडियो में प्रॉब्लम हो गया था जिस वजह से मैंने ये फिर से शूट किया है। तो आज का हमारा प्लान है पहलगाम से वापस श्रीनगर पहुंचना। पहुंचने से पहले कुछ ऐसी जगह है पहलगाम की जो हम कल नहीं देख पाए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आएगा एंड अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दिस इज द व्यू फ्रॉम माई रूम। सुबह सुबह ऐसा देख के बहुत अच्छा लगा। प्लीज चेक इट आउट। होटल है सम प्राइवेट कॉटेजेस एज वेल। इन कॉटेजेस को भी रेंट कर सकते हैं। इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस टू बी हियर इन पहलगाम। लुक एट दिस मैन, दिस इज सो ब्यूटीफुल। आई विल ट्राई टू कैप्चर अ टाइम लैप्स एज वेल। आई होप यू कैन सी, मेरे पीछे बादल हो रहे हैं, काले बादल हैं। अभी हैं हम पहलगाम श्रीनगर से अराउंड 3-4 घंटे का रास्ता है। यहाँ पहलगाम से हम आज श्रीनगर जाएंगे। विल ट्राई कि पहलगाम में ब्रेकफास्ट करने के बाद जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी निकल जाएं पहलगाम से, यहाँ पे भी कुछ साइट सीइंग कर सकें। लेकिन आज बादल हैं, बादल बहुत है मेरे पीछे। ऐसा कहते हैं कि यहाँ पे मौसम मिनट्स में नहीं सेकेंड्स में बदल जाता है। वेदर थोड़ा अनप्रेडिक्टेबल है बट ऐसे ही जगहों पे मज़ा आता है, हर बार मौका नहीं मिलता है यहाँ आने का। सी यू लेटर गाइस। पहुंचने वाले हैं औरो वैली। आइए आपको दिखाते हैं औरो वैली, एक छोटे से जन्नत का नज़ारा। आई होप आप लोगों को अच्छा लगेगा। लेट्स चेक इट आउट गाइस। दिस इज द कर्मा हाउस। पहुंच गए हैं बेताब वैली। बेताब वैली पहलगाम से 15 किलोमीटर आगे सिचुएटेड है एंड बेताब वैली से क्रॉस होती है लेडर रिवर। अमेजिंग व्यू है, मज़ेदार जगह है, मन ही नहीं कर रहा कि इस जगह से जाएं। और यहाँ की स्पेशलिटी कहवा आपको हर जगह मिल जाएगा। तो कहवा एंजॉय करते हुए हमने एंजॉय किया बेताब वैली को। चेक दिस आउट गाइस। सो गाइस, बेताब वैली के बाद हम पहुँचे चंदनवाड़ी। चंदनवाड़ी में कुछ गाइड अवेलेबल थे जो कि हमें फोर्सफुली अपने साथ आगे ले जाना चाहते थे, लेकिन मौसम का मिजाज देखते हुए हमने सोचा कि हमें आगे नहीं जा। एंड सडनली वहाँ पे बहुत तेज़ बारिश स्टार्ट हो गई और वहाँ पे सर छुपाने के लिए हमने एक छोटा सा ढाबा ढूंढा जो कि चंदनवाड़ी के स्टार्टिंग में ही है। ढाबे में हमें काफ़ी देर रुकना पड़ा क्योंकि बारिश इतनी तेज़ थी, इतनी तेज़ हवा चल रही थी कि हम आगे जा नहीं सकते थे। ओलादार गिलिंग गिलिंग सॉरी गिलिंग नहीं गिरिंग।
Falling is the right word. भाई देखो, ओले गिरिंग ही होता है, फॉलिंग नहीं होता। ये पीने से पूरा कप्पू भी निकल जाता है, पूरा बॉडी फ्रेश जाता है, एनर्जी मिलती है बॉडी में एनर्जी आ जाता है। इसको पिला दो। अच्छा, चारकोल इसमें चलता रहता है। चंदनवाड़ी से जैसे तैसे निकलने के बाद हम लोग पहुँचे परी महल। परी महल इज़ अ 7 terraced गार्डन सिचुएटेड एट द ज़बरवान माउंटेन रेंज। परी महल से आपको पूरा श्रीनगर दिखेगा। ये माउंटेन रेंज पे सिचुएटेड है, पहुंचना आसान नहीं है। 2 रास्ते बने हुए हैं अच्छे, बट इट्स सिचुएटेड एट अ हायर लेवल एज़ कम्पेयर टू श्रीनगर। हम परी महल पहुँचे। परी महल से जो श्रीनगर का अमेजिंग व्यू था वो देखते ही बनता था। सो चेक दिस आउट गाइज, हाउ श्रीनगर लुक्स फ्रॉम परी महल। इट्स एन अमेजिंग प्लेस टू बी एट। चेक दिस आउट। सो गाइज, आई होप आपको आज का व्लॉग, आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन so that you can get the notification as soon as I publish a new video. So इसी के साथ मस्त रहो, खुश रहो, enjoy your life, enjoy your time and give way to ambulance. तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Till then, bye bye.